नमस्कार, मैं हूं सौम्या और आप देख रहे हैं टॉप न्यूज छत्तीसगढ़। चलते हैं खबरों की ओर। कांकेर जिला अंतर्गत विकासखंड दुर्गुकोंदल में स्कूल भवनों की मरम्मत कार्य में कथित अनियमितताओं को लेकर स्थानीय युवाओं और नागरिकों ने आज तहसील कार्यालय के समक्ष अर्धनग्न प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने आरोप लगाया कि शासन की मुख्यमंत्री जनधन योजना, समग्र शिक्षा योजना तथा विशेष केंद्रीय सहायता के तहत विकासखंड के 163 प्राथमिक, माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्कूल भवनों की मरम्मत के लिए 6 करोड़ 63 लाख रुपए स्वीकृत किए गए थे, लेकिन ठेकेदारों ने मरम्मत कार्य के नाम पर केवल 30% कार्य ही किया और शेष राशि हड़प ली गई। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि कुछ स्कूल भवनों में तो सिर्फ दीवारों पर रंग रोगन तक नहीं किया गया, जबकि बिलों में पूरी राशि खर्च दिखा दी गई है। इस गड़बड़ी के खिलाफ 7 अगस्त 2025 को धरना प्रदर्शन और 19 अगस्त 2025 को शिक्षा अधिकारी कार्यालय का घेराव भी किया गया था, परंतु अब तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई है। प्रदर्शनकारियों ने शासन प्रशासन पर भ्रष्टाचार को दबाने का आरोप लगाते हुए आज फिर से अर्धनग्न होकर विरोध प्रदर्शन किया और राज्यपाल, मुख्यमंत्री व मुख्य सचिव को संबोधित ज्ञापन तहसीलदार को सौंपा। ज्ञापन में उन्होंने मांग की है कि 163 स्कूल भवनों की मरम्मत कार्य में शुरू हुई गड़बड़ी की उच्च स्तरीय जांच कर दोषी ठेकेदारों और शिक्षा विभाग के अधिकारियों के खिलाफ FIR दर्ज की जाए। उन्होंने चेतावनी दी है कि यदि 15 दिनों के भीतर जाँच कार्रवाई प्रारंभ नहीं की गई तो ये अनिश्चितकालीन आंदोलन करने को मजबूर होंगे। लोग लगातार आंदोलन कर रहे हैं, क्या तथ्य है आप लोगों के पास? हमारे पास ये मजबूत पूरी तरह से हमारा जो यहाँ से निकाले हैं तो 6 करोड़ 63 लाख रुपए का हमारे आवंटन हुआ था दुर्गुकोंदल ब्लॉक में और 163 स्कूल में जो है इस कार्य को बांटा गया था। हाँ। और जो स्कूलों में मरम्मत किया गया है वो मात्र 20 से 30% ही कार्य हुआ है और पूरे 100% पैसा निकाल कर गबन कर दिए हैं। इसके विरोध में हम बारंबार अवगत कराए, उसके बाद भी हमारे बातों को नजरअंदाज कर दिए। तो सरकार और प्रशासन से हम निवेदन करते हैं और आग्रह करते हैं कि ये जो घपला किए हैं उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई हो और FIR हो। अगर नहीं होगा तो क्या करेंगे? इससे ज्यादा हमारा जो आंदोलन है वो उग्र आंदोलन होगा और हो सकता है तो हम आगे चलकर पूरे नग्न होकर इस आंदोलन को करेंगे। कह रही है कि भवन मरम्मत अच्छा हुआ है, आप कह रहे हैं कि गलत हुआ है। अगर प्रशासन को ये लग रही है कि भवन मरम्मत अगर गलत सही हुआ है तो सीपेज क्या कारण है हो रहा है, ये इससे स्पष्ट जाहिर है कि मरम्मत स्कूल की मरम्मत बहुत ही दयनीय स्थिति में जो बच्चों के भविष्य के साथ एकदम ही खिलवाड़ है, क्योंकि बच्चे उस स्कूल में नहीं बाहर से पढ़ने पर मजबूर हुए हैं। ये पूरा बरसात में देखने को मिला है, इसलिए हमको ये हम शासन प्रशासन को अवगत कराना पड़ रहा है। अगर सही बनता तो यहाँ तक हमको आंदोलन करने की आवश्यकता शायद नहीं पड़ती। संख्या में इकट्ठा होकर क्यों प्रदर्शन कर रहे हैं? यहाँ जो पूर्व में भी कई हमने धरना दिए, उसके बाद आंदोलन किए, यहाँ BO कार्यालय का घेराव भी किए, उसके बाद भी कुछ भी कार्रवाई नहीं हुई। प्रशासन की तरफ से हमें आश्वासन दिया गया था कि जांच दल गठित करके जो दोषी है उनके ऊपर जांच करेगी, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसलिए मजबूरन होकर हम सब फिर से अर्धनग्न रूप से प्रदर्शन कर रहे हैं। आगे क्या करेंगे? कार्रवाई नहीं होगा आगे अगर कार्रवाई नहीं होती है तो कहीं ना कहीं हम इससे भी बड़ा आंदोलन करेंगे और इस बार तो सिर्फ अर्धनग्न ही प्रदर्शन कर रहे हैं, आगे पूरी तरह से नग्न प्रदर्शन करेंगे और इसकी संपूर्ण जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी। नग्न प्रदर्शन कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? अत्यंत ही खेद का विषय। पिछली सरकार में मुख्यमंत्री स्कूल जनधन योजना के तहत स्कूलों की मरम्मत के लिए जो राशि आई थी उसका बंदर बांट करके स्कूलों को गुणवत्ताहीन बना दिया गया है। इसके विरोध में हमने ये तीसरा चरण है हमारे विरोध का। पहले 1 दिवसीय धरना, उसके बाद BO कार्यालय घेराव किया गया था। तत्पश्चात भी जो है सरकार नहीं मानी और फिर दोषियों पर कार्रवाई नहीं की, जिसके चलते आज हम जो है अर्धनग्न प्रदर्शन करके हम शासन प्रशासन को चेतावनी देते हुए यह मांग करना चाहते हैं कि जो भी ठेकेदार और अधिकारी इसमें मिली भगत करके स्कूल मरम्मत के भट्टे पैसे को खाए हैं उन पर दंडात्मक कार्रवाई हो, FIR दर्ज हो। यदि नहीं होगा तो क्या करेंगे? नहीं होगा तो इससे भी आगे चल के बड़ा आंदोलन होगा। क्या आंदोलन होगा? पूरा नग्न ही प्रदर्शन होगा। अब अर्धनग्न हुआ है, पूरा नग्न प्रदर्शन ही होगा, जिसकी संपूर्ण जवाबदेही शासन प्रशासन की होगी। ऐसा लगता है कि इस देश में लोकतंत्र खत्म हो चुकी है। बार बार लोगों के द्वारा आवाज उठाने के बाद भी शासन की ओर से किसी प्रकार की, प्रशासन की ओर से किसी प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं आ रही है और ना ही कार्रवाई हो रही है। क्या सब मिले हुए हैं क्या?
इससे तो स्पष्ट जाहिर होता है मिले ही होंगे, मिली भगत है, एक दूसरे के पास पैसा पहुंचा होगा, तभी इस तरह का कृत्य देखने को मिल रहा है। आप लोग बार बार प्रदर्शन कर रहे हैं, क्यों कार्यवाही नहीं हो रहा क्या? कार्रवाई तो हो ही नहीं रहा है। कैसे नहीं हो रहा है? अब सबका मिली भगत है, पूरा हर चीज़ में देख रहे हैं। तो अभी तक जितना भी हम लोग कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, तीसरा अपना ज्ञापन है हम लोग का। कब किए थे आंदोलन? एक 7 अगस्त को था, एक 19 को था, और आगे क्या रणनीति है आप लोगों की? आगे की रणनीति ये है कि नगर प्रदर्शन किया जाएगा, क्या कार्यवाही नहीं होने से? कार्रवाई नहीं होने से। तो ये था अब तक का खबरों का सिलसिला। आप बने रहिए हमारे साथ टॉप न्यूज़ छत्तीसगढ़ पर।